यदि आपके फ़ोन के स्पीकर में बहुत कम आवाज़ आ रही है और आपको पता नहीं चल पा रहा है कि आप किस तरीके से अपने फ़ोन के स्पीकर की आवाज़ को ठीक कर सकते हैं जिससे आपके फ़ोन में बहुत अच्छी आवाज़ आए और बहुत तेज़ आवाज़ आए। तो दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ जिससे आप अपने फ़ोन की आवाज़ को 300% तक इंक्रीज़ कर सकते हैं, 300% तक बूस्ट कर सकते हैं। अब वो कैसे कर पाएँगे? तो बहुत ही सिंपल तरीका है दोस्तों फ़ोन की आवाज़ बढ़ाने का और आपके फ़ोन का स्पीकर भी ठीक रहेगा दोस्तों, खराब भी नहीं होगा। तो आप सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिएगा दोस्तों। और आप यदि इंस्टाग्राम या फ़ेसबुक पर हमें देख रहे हैं तो प्लीज़ वहाँ भी फ़ॉलो कर लीजिएगा। आप इंस्टाग्राम पर जाएँगे तो यहाँ पर एमएस जादौन 13 यूज़र नेम है आईडी का, मनमोहन सिंह नाम से आईडी है। और दोस्तों यहाँ पर आपको बहुत सारी रील्स देखने को मिलती है, आप देख सकते हैं। इन रील्स में आपको सब कुछ बता दिया जाता है। 1-1 मिनट की रील्स होती है जिनके अंदर आपको सारी ट्रिक्स समझा दी जाती है दोस्तों। तो जाकर के फ़ॉलो कर लीजिएगा, इस बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा, यहाँ पे इनको ऑन कर दीजिएगा जिससे आपको हर वीडियो का, हर रील का नोटिफ़िकेशन मिल जाएगा और आप सबसे पहले सीख पाएँगे। ठीक है दोस्तों? तो ये काम आपको करना है। अब आपको जाना है प्ले स्टोर पे। सिंपल सा बता रहा हूँ दोस्तों, ज़्यादा यहाँ पे कोई टिपिकल ट्रिक नहीं है। आपका सुपर वॉल्यूम बूस्टर ये आपको सर्च करना है और इस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर लेना है। हम भी इसको यहाँ पे इंस्टॉल कर लेते हैं। थोड़ा-सा टाइम लगता है बस। और जैसे ही ये इंस्टॉल हो जाता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं इंस्टॉल हो चुका है। ज़्यादा एमबी का नहीं है दोस्तों, बहुत ही कम एमबी का एप्लीकेशन है ये। और हम इस पे ओपन पे क्लिक करेंगे। ओपन पे हमने क्लिक कर दिया। यहाँ पर अब आप अलाउ पे क्लिक कर देंगे दोस्तों। हम अलाउ पे क्लिक कर देंगे। अब देखिए दोस्तों, अलाउ पे हमने क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे बूस्टर का ऑप्शन दिख रहा है ना, ये यदि आपको ऑफ मिले तो आप इसको ऑन कर दीजिए। अब यहाँ पर आपको यदि वॉल्यूम इंक्रीज करनी है, यहाँ पे आवाज़ बढ़ानी है, तो दोस्तों आप यहाँ पे 125% इस पे क्लिक करके आप आवाज़ बढ़ा सकते हैं, यानी यहाँ पे 125% आवाज़ इंक्रीज कर सकते हैं। और यदि आपको उसमें भी आवाज़ कम लग रही है तो आप यहाँ पे 150% इंक्रीज कर सकते हैं, 175% भी इंक्रीज कर सकते हैं और मैक्सिमम भी आप इंक्रीज कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको सलाह दूँगा कि आप 150 से ऊपर मत जाइएगा। क्योंकि दोस्तों 150% से ऊपर यदि आप फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाएँगे, बूस्ट करेंगे, तो दोस्तों आपके फ़ोन का स्पीकर खराब भी हो सकता है। इसलिए आप रिस्क मत लीजिएगा। आप यहाँ पर जैसे 150% पे क्लिक करके यहाँ से आप सॉन्ग सुनकर चेक कर सकते हैं कि किसमें ज़्यादा आवाज़ आ रही है, उस हिसाब से आप सेलेक्ट कर लीजिएगा यहाँ पे। आप अपनी इच्छानुसार आवाज़ इंक्रीज़ कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों? ऑटो इनेबल बूस्टर ऑन ऐप स्टार्ट, तो इसको आप ऑन कर दीजिएगा दोस्तों, जिससे कोई भी ऐप आप स्टार्ट करेंगे तो ऑटोमैटिकली यहाँ पे आपका जो बूस्टर है, वॉल्यूम बूस्टर वो इनेबल हो जाएगा। अब यहाँ लिखा हुआ है ऑटो स्टार्ट बूस्टर ऑन डिवाइस रिबूट, यानी कि आप अपने फ़ोन को स्विच ऑफ कर देते हैं या उसके बाद में रीस्टार्ट करते हैं तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे ये बूस्टर ऑन हो जाएगा दोस्तों, स्टार्ट हो जाएगा। तो आप इसको ऑन कर सकते हैं, वैसे ज़रूरत नहीं है इसको ऑन करने की। और लिखा हुआ है बूस्टर स्विच इन नोटिफिकेशन बार, तो आप इसको ऑन रखिएगा जिससे आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन बार में ये बूस्टर दिखता रहेगा। आप इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं, यहाँ से बंद कर सकते हैं। तो ये ट्रिक है दोस्तों, अच्छा एप्लीकेशन है, फ्री एप्लीकेशन है, कोई पैसा नहीं देना होता, आप ट्राई कीजिए, उसके बाद में देखिए आपके फ़ोन में कितनी बढ़िया आवाज़ आने लगेगी दोस्तों। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में। ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है दोस्तों कि मैं इस एप्लीकेशन का पेड प्रमोशन कर रहा हूँ। नहीं दोस्तों, बस आपकी नॉलेज, आपकी यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए वीडियो बनाई है, बाकी कोई पेड प्रमोशन नहीं है। बस आपसे इतनी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिएगा और फेसबुक, इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो वहाँ भी फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। थैंक यू।